Okay, let us formally start. जी सर. Okay, today we have to continue with our time management chapter, and we were right in the middle of it. We were discussing the tools and techniques for sequencing. So we talked about the four kinds of relationships, logical relationships we could have in the between the two activities. Finish to start, finish to finish, start to start, and start to finish. And I wanted you to come up with the examples in such a way that you don't give me separate examples for each and every one of these relationships. But I wanted you to select a predecessor and successor already, and then try to fit each one of these relationships on that. So the predecessor and successor which I gave you was laying a foundation and construction of wall. Predecessor was laying a foundation and successor was construction of wall. So naturally, as Abid said, finish to start is a very easy relationship. Naturally, laying a foundation must finish as if the wall can, construction of wall can start. I would ask Abid to tell us about start to start relationship. Okay, leave it a minute. Razi, can you come up with a finish to finish relationship on this? जी सर, ये इट्स द सेम एग्जांपल ऑफ फाउंडेशन एंड वॉल सर. सो प्रेडिसेसर इज कंस्ट्रक्शन ऑफ फाउंडेशन एंड द सक्सेसर इज कंस्ट्रक्शन ऑफ वॉल सर. ओके, सो इट्स अ लॉजिकल रिलेशनशिप दैट फर्स्ट द कंस्ट्रक्शन ऑफ वॉल कैन नॉट बी फिनिश्ड अंटिल एंड अनलेस द कंस्ट्रक्शन ऑफ फाउंडेशन इज फिनिश्ड. सो दैट इज हाउ दिस रिलेशनशिप कैन बी डिफाइंड सर. ओके, द फर्स्ट थिंग इज व्हाट इज द कंडीशन which is mandatory condition out of these two? But so the mandatory condition is that construction of foundation must have finished as if the construction of wall can finish. Very good. So if that be the relationship, let's stretch it from the earliest to the latest. If we do not have a bound towards the latest side, how long can you stretch it? If you don't have a limitation on finishing the successor, how long can you stretch it? Now, you are already bound by the finish of the successor, by finishing of the foundation. And there is no bound as far as the start. We can start at our own convenience. But we have to finish after the predecessor is finished. Right. So after could be till the end of the project, right? Sir, it could be. If there is no other limitation, if there is no constraint on the other end, then you can finish at the end of the project, by the end of the project. Anything wrong with that? Yes, sir. Anyone else having any comments on that? Here is one, sir. Welcome. Thank you. Sorry, sir. I was late. No problem. Sir, we were talking about the relationship we discussed last time, and I asked Kazi to tell us the same relationship, same to predecessor and successor applied to finish to finish. So that the laying of the foundation was the predecessor, and construction of wall was a successor, and Gazi was telling us how it can be done by the relationship of finish to finish. He said the finish, the laying of the wall must finish as if the construction of wall can finish. So I asked him, how late can we go in the successor activity? So Gazi. Sir. Actually, the assumption in this relationship is that the start point of the successor activity is not defined. So we can start the successor activity at our convenience without linking it with the start of the predecessor activity. Wonderful, wonderful. But we have to finish the successor activity not before finishing the predecessor.
Not before. That is, I think, a limitation. It is not a condition that it should finish with exactly on the same date as the predecessor. Is it okay? Yes, sir. So you can finish it any time after the successor. After the connection. So my question was, how long can you delay it? How far? How late can you finish it? And successor can finish till completion of project? Till completion of project. That is the point. Because this we must understand that only on one side there is a mandatory condition. On the other side, it is your discretion. So condition is always imposed by the predecessor. Successor, once fulfills that condition, then it is the discretion of the successor whenever it wants to start or finish whatever. So if there is no limitation on the other end, like, you know, we said construction of wall can start anytime. There is no limitation on the start of it, and it can finish only after the wall, the foundation has been completed. So we can start it anytime after that, and even finish it anytime after that. Therefore, if there is no limitation towards the end side, then the only limitation could be the end of the project. So we can finish it any time before the end of the project. Therefore, it can be stretched as far as the end of the project. Now, looking at the other end, how soon can we do it? Ghazi, the answer you were giving that was more related to this. How soon can we start? Naturally, there is no bound to start this activity with any, it is not shown here. There is no binding that this activity must start at that specific time. So naturally you are right, we can start it any time. Earliest you can start it. Start of project. At the start of the project, sir. Okay, start of the project. But this activity must be carrying some duration. Right? And you cannot finish it until and unless the foundation has finished. Right. So if the construction of the wall is 10 days long, then from the finish of the foundation laying date, subtract 10 days, that is the earliest you can go. Is it okay with you? Sir, earliest or latest? Earliest, I'm talking about earliest. I'm talking about this specific scenario where construction of wall and, you know, laying of foundation are finished to finish, and I'm trying to see how early can I finish it. So naturally finishing is related to start. How early should I start? As Ghazi said, there is no limitation of success of starting. So I can start it right from the beginning of the project. I have no objection to that. But because it has to finish, not before the foundation finishes. Therefore, that is the last. You can do this 10-day activity for 100 days. I don't mind, but it should finish after the foundation has finished. Even if you start on the very first day of the project, I don't mind, but you cannot finish it before the foundation has finished. That means the earliest you can finish it is the date when the foundation has been finished. Therefore, you can calculate backwards from that date as per the duration of the construction of wall activity. For example, the construction of wall activity takes 10 days. You subtract 10 from the finish date of the foundation, and you will find your earliest start date for the construction of the walls. Any confusions? No, sir. There must be. Okay, let me try another thing. Okay.
I do not know if I can have a blank screen and I can show you. Do you see anything on the screen? Nothing? Nothing. Okay. I'm trying to write something. Now I can see. You can see. Tools and techniques. You can tools see. And techniques. Tools and techniques. Okay, but I have... I am trying to write on the screen, but it is not showing. Okay, probably it won't work. Anyways, let me bring that screen back. And... white screen. Now, can you see the white screen? Yes, sir. The white screen, okay. Right. This is one activity. Can you see something? And this is the start and this is the finish. This is activity A. He said that activity B should finish earliest by this date. So activity B, if started even earlier, we don't mind. It could have been started earlier, but their finish should coincide, right? This is the earliest possible way we can represent it, right? So the finish may coincide because the condition was that the laying of foundation, which is A activity, must finish, right? So A is the laying of foundation. It must finish as if the B can finish. The earliest I can do B is to finish it by the date laying of foundation is finishing. So if that be the case, when should I start it? Whatever is the duration of B, I will subtract it. I will subtract it from the finish date, and that will give me the S, the start of S. That is earlier date. But and on the same time, I do agree with Ghazi that there is no limitation right now on the start of the B also. So start of the B could have been started from the very start of the project. But no matter if it has completed all the 10 days, it cannot be declared finished. If I can stretch it back right to the beginning of the project, the foundation work has started right in the beginning of the project, but it cannot ever be finished, declared finished until and unless the work on laying of the foundation is complete. Is it okay, Dave? Yes, sir. Rizwan sir, koi isme shak to nahi hai? Ye dekhe na ji, yahan se ye late main karun, ye sab farz kare. This is this, agar main isko late kar do B ko,
and this is the finish, and this is the finish of the project. Project finish. So it can coincide with the project finish. There is no problem if it has started later than the finish of A. We don't have any problem with that. We don't have any problem if it has finished after, any time after the finish of the laying of the foundation. We don't have any problem. But the only condition is this one, A and B. You cannot drag B beyond, before this point. The finish of B cannot be dragged before this point. And the start of S, B can also be to the start of the project, no problem. Okay. If you are okay with this, then we can move on to the next relationship. Sir, just one thing, you are saying that the earliest B can start is 10 days before the start of A. Ji. Is it so, sir? No. Sir, but I think if we can have lag of B and B can, that is the latest, B can start any time before A because start has no constraints. Yeah, of course, that is all right. But you cannot start any activity before the project is started. Do you agree with that? Yes, from the start of the project, after that. So I'm drawing it again and this time I'm showing it like this. This is A. This is A. This is the start of A. This is the finish of A. And if I can have a dotted line going down. So this is my condition. This is my condition. So this is the region from here, till the end of the project. When B can finish. So B finish line could be anywhere in between this and this, right? And B start line could be anywhere between this and this. Right? Start at, this is I'm drawing first B. So B can exist here like this. Sorry. Like this, it can exist like this, except it can exist like this, it can exist like this, anywhere. Till the end, it can exist like this. But if we look at backwards, we can't show it like this because it cannot finish before the finish of this. Therefore, even if it has started at this point, the finish will stretch to this point. Even if it has started at the start of the project, it will be then this much long. Have you seen all the possibilities of the on finish to finish relationship? Do you confuse the new one? Clear, sir. Okay. If you are okay with it, then I will move on. I will have to erase this line. Right. Now, Abid, your turn for showing start to start. Yes, sir. The relationship states that the wall construction can be started at any time once the foundation construction starts. Okay. So, in my opinion, I think that if the foundation is precast foundation, suppose, so as soon as we can start the foundation thing, we can, at the very same moment, we can start the construction of wall on the same precast foundation. Right. So, that also means that even if you do that, you can fulfill exactly the condition of start to start, that does not put a limitation of when the wall will finish, right? Yes, sir. Therefore, the wall can finish even later than the finish of foundation.
Yes, sir. You agree with that? And not only later than, yes, it can even be as late as end of the project. Yes, sir. There is no constraint on the late. Exactly, exactly. So this is your project start. This is your project finish. Okay, the relationship is start to start. Say this is your A activity and the relationship is, this is my condition. This is my condition. And this condition is, it, the B activity can only start from here. It cannot start in the region before that. So this area is not allowed for B activity. It can start only after that. It can start immediately on the same date, like this. Or a bit later, like this. Or even later, like this. Till, or like this. But it cannot exceed the finish of the project. So this is the region from here till here that this activity could have started and finished. Started and finished within this period. Is it okay? Yes, sir. Sorry, activity means normal construction. Yeah, exactly. Now the matter is the matter what kind of how to make it possible? How to make it possible? Now this might not be possible for normal construction. You are very right. Now come up with the reasons to justify. How will you do it? Yes, sir. You are saying. Some, you are telling us some ways. Yeah, Abhi. Sir, I was telling regarding earliest start. How to start it as early as the foundation. Earliest start is this one, the B where I have written. This is the earliest possible, right? Yes, sir. So this is only possible if we use some innovative technology. For example, precast foundation. Precast, not precast foundation, not precast foundation. We are talking about the matter is wall. Foundation is not a problem. Yes. Foundation, the start of the foundation is a condition. Okay. Yes, sir. Okay, I will tend to agree with you. If you say you have adopted some mechanism by which you have the foundations already, precasted, and you just have put them as soon as you put them in the soil, you can start putting a wall on it, right? Is that what you mean? Yes, sir. This was my point, sir. Okay, right. But you see, even when the foundations have completed, we agreed with you have precasted the foundations or whatever mechanism you have done. So you have done that and the job on foundation has finished, but job on walls can continue till any time. Naturally, yes, according to whatever the duration of the B is, anything which is beyond that, that would stretch it. But anyways, it can finish any time later till the end of the project. So this solution, yes, sir, agreed. Having pre cast foundations, does it fit, Ghazi? Sir, in my opinion, the predecessor is an independent activity. Mm-hmm. And the successor has to change itself to suit the conditions, sir. Okay. So the foundation could have been a simple foundation, but there is a technical limitation that if you construct a foundation, then you have to wait for at least 7 days so that the subsequent activity could start. That was my point. So that technical limitation would come into play. To remove that limitation, he said maybe we can have pre-stressing, or we can use the quick set cement, or we can put in the lead and lag. You understand the lead and lag concept we discussed? We can yes, sir. Say that
the relationship between A and B is start to start with a lag of 7 days. That means from the start of the foundation, after 7 days, we can start laying the wall. So, for the time being, let us forget about the lag. So 7 days, and we try to finish that off, that problem off. So he gave us a solution that if it is a precast foundation or some other kind of foundation on which there is no curing time required, probably we can start the walls immediately after the foundation has started. So that fulfills our condition. Is it okay? Give his one up. Sir, fine. Kuratulayan, baat samajh aa gayi? Yes, sir. Okay. So should we close this subject? Should I move to other relationship? Okay. I'm clearing it off. Yes, sir. I'm erasing it. Now, let us move to the last relationship, and that is start to finish. I warned you earlier, this is the most difficult relationship, most confusing relationship, seldom used, but it is our relationship, therefore we will discuss it. And I give this most impossible task to Rizwan sir. Dear Rizwan sir, how do you justify start to finish relationship? Sir, the foundation has to start once the wall is finished. So again, the same thing like the Abid Saab said in the last time, we need to have the pre-casted kind of walls ready, maybe whatever, and we can put them right away when we start the foundations. Right. Something like that. Will you elaborate a bit more on that? This is A activity. This is the start of A activity, and your connection is with the start of A activity. That's it. Huh? Yes, sir. Exactly. So you are bound. So my ready-made wall. First, let's talk theoretically. You cannot finish before this line, right? You cannot finish B before this line. So when can B start? B could have started with the start of the project, and it might, no matter how long this activity takes, but it cannot finish until and unless the A has started. But if B is shorter than this period, then it say it is only this much long, then it must finish on this point, right? So this is a natural condition of B. This is the stretched condition of B. Upper one is the stretched condition of B. And the lower one is the natural condition of B, that it cannot, natural and earliest condition, right? And the top one is the earliest possible and stretched condition. But you see, we said that B must finish, B can finish after the start of A. So it can finish here. That could be something like this. It can finish here. That could be something like this. It can finish here. Or latest, it can finish till here, till the end of the project, right? So the only condition is the finish of B is tied to the start of A conditionally. Now, if A is laying a foundation, and B is construction of wall. Okay, let's see these lowest last two options. This is very easy to justify. Here is one, sir. The lowest two options of B are too easy to justify. They could have started even after A has finished. We don't bother. But they anyways are finishing after the start of A. That is okay with us. As far as the third last from lower is concerned, that also suits the picture of finish to finish type thing. So this is also okay with us. What about the
second option from top, second B option from top, which is finishing exactly on the start of A. If A is laying a foundation and B is construction of wall, how will you make it possible? Use creativity. Be innovative. मुश्किल पड़ गया जी सर ये किसान रेडीमेड पिलर्स लाके आप वेरी थ्रू वेरी लेमैन काइंड ऑफ एग्जांपल के रेडीमेड पिलर्स आर देयर द मोमेंट यू फर्स्ट पुट द फर्स्ट ब्रेक डाउन देयर यू पुट द पिलर इन दैट एंड द वॉल हैज फिनिश्ड द फाइबर ग्लास रेडीमेड वॉल ओके ओके गुड ऑप्शन एनीथिंग एल्स और कोई एनीबॉडी एल्स सक्सेसर एक्टिविटी जी Sir, I said there is no binding or no condition on the start of activity B. Yeah. So we can start B prior to start of A. Yeah. And as Rizwan sir said, कि ये कोई pre-cast solution बना के इस तरह के कि जैसे ही foundation start हो, उसके फौरन बाद उसकी जो placement से हम उसकी वो जो करके तो उसको finish कर देते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। मतलब it could be something like that the whole structure of walls is pre-made elsewhere. I mean, all the walls are set up already. You just are, you know, moving it from with a crane or something and putting in as soon as the basic foundation, the basic pillars have been started, which can carry the load. As soon as they can carry the load, we can put the structure on it and then keep completing the rest of the foundation. Which is not load-bearing. Like these precast homes, the precast homes they make in the containers, they bring the containers on a trailer and exactly. Just put on the foundation. Exactly. Like exactly, exactly. So this could be an example of that. So you see, normally we think in our mind is mentally oriented to think finish to start. Pehle ye hoga, phir ye hoga, phir ye hoga, phir ye hoga. Iske alawa hamara dimag kaam hi nahi karta. Agar main aam taur pe kisi bande ko kahun ki yaar ye mumkin hai ki foundation इससे पहले खत्म होने से पहले दीवार शुरू कर दी जाए तो द स्ट्रेट आंसर आई गेट फ्रॉम एवरीबॉडी इज इट इज नॉट पॉसिबल बट राइट नाउ यू हैव डिस्कस्ड ईच वन ऑफ यू डिफरेंट ऑप्शंस एंड वी हैव कम अप विद सो मेनी सॉल्यूशंस एंड दीज आर जस्ट फ्यू सॉल्यूशंस व्हिच वी हैव डिस्कस्ड देयर कुड बी थाउजेंड्स एंड मिलियंस मोर ऑप्शंस व्हिच अदर्स हैव यूज्ड एंड देयर कुड बी इवन मोर ऑप्शंस which no one has ever explored before. And they will be ultimately invented or found. So therefore, do not ever hesitate to jump into uncertainty. Anything which is unknown could be a solution. And that is exactly why we want you to be creative, use innovation, you know, think out of the box. These all solutions, start to start, finish to finish, and very specially, start to finish, is a very innovative solution. You have to think out of the box for these things. But these things may not seem possible in your first sight, but they do, they are, and they will be, you know, implemented that way. There is very much a possibility. But at the same time, I must warn you, even when we agree that start to finish relationship could be possible with the difficulty, could be possible. PMI says that this is the least used relationship and it should only be used in case of extreme emergencies. And it would be preferred not to use it. If you can avoid it, don't use it. The most common relationship which is used in a project is finish to start. But that is not a rule that you should always use finish to start. I would suggest that when you develop a network diagram for the very first time of your project, you may have everything set up finish to start. You may have, except for some mandatory requirements. Like yesterday, we were discussing with someone. They said, I will talk about the mandatory and other relationships. There is a mandatory condition that
when you put in, you pour cement somewhere, you have to level it, plaster it within a specific period of time. Say within a minute you must level it, otherwise it will set it like that. You agree with me? Yes, sir. So this is a mandatory start-to-start condition. I can't say, okay, the the concrete has been poured, now it is my will and wish, I will do it after 10 days. No, after 10 days, it will be set. You have to plaster it immediately. So there is a mandatory condition, you do it start-to-start. But if possible, if there is a discretion possible in it, I can stretch the predecessor even further. Similarly, a very good example of start to finish could be that there is a guard on night duty and he has to be relieved at 8 a.m. next morning, right? His duty will not finish. His duty, the finish of his duty is dependent on the next guard arriving and taking over. So basically, the predecessor activity is the new guard taking over his responsibility. And the successor activity is the old guard leaving his duty, finishing his duty. If the new guard does not appear even at till 9, the old guard cannot be allowed to leave his position. He just can't go away that his time is over and he has finished his job so he can go home. It is also his duty that he will have to hand it over to the new guard. Are you with me on that? Is it a start to finish relationship or not? Yes, sir. Yes, sir. It is. So now we amply are clear about this, that what is a start to finish and what is, you know, all kinds of relationship we have discussed. Okay. I have told you that in the beginning, it may, why I'm saying may, because there might be some mandatory condition like clustering thing, that something has to start to start. If something has to be start to start, I can't help it. I have to have it that way. Otherwise, if there is no such condition, then I will try to do everything finish to start. Okay, that is one thing. I have also told you that start to finish relationship should not be used except for extreme cases of emergency. Now I am left with start to start and finish to finish. These two relationships can be used, and when can they be used? I would suggest keep them for as a kind of a reserve with you, because they will give you a great advantage when you are in a condition, in a position where you are stretched for time. And you are asked, normally you will be asked by your boss to do it early. This is a very common problem. Your boss is always pushing you. So then the time has to be compressed, and the schedule has to be compressed. Then you look into the relationships between these activities and see which relationship can be changed. Because if at all you change the finish to start relationship to any other relationship, like start to start or finish to finish, that would increase the parallelism between the two activities. Do you agree with that? Will that? If you change the relationship from finish to start, will that increase the parallelism in your network? Yes, sir. So remember, I am safest from safety point of view, from control point of view, I am safest when the things are finished to start. Because A activity is finishing, I am inspecting it, I am ensuring everything is done, only then I am moving on to B activity. So my mind is at peace about A activity because that has been done and completed. And now I can concentrate on B activity. That is the easiest way of, you know, having confidence on your work and control on your work, and you are not really taking any risks. But as soon as you start increasing
the parallelism, then you are handling two activities at the same time. Due to innovation and whatever you are using, that might increase the risk. You might lose some of the control. More is the parallelism, more will be the control lost, more will be the risk, and you will not be at ease. So we generally try to avoid that. We try to be in control. But in case of emergencies where the compression is to be done, I do consider changing the finish to start relationships where possible. It will not be possible at every junction. Wherever possible, because if it is, I make it possible at one junction between two activities, then probably I have to revise the plan, technique, the mechanism. Maybe the cost is increased or something will happen. It is not free of cost. It will, you know, affect your cost. Naturally, we are also considering the cost benefit analysis, and that solution which is most cost effective, I'll go for that. It is not the first idea comes to your mind and you say, okay, well done, let's do it. But that is 100 times more expensive. Why should we do it? It is not only the compression of time which matters. I also have to consider how much costly it is. So you have to handle these affairs of changing the relationship very, very carefully. So this is as far as the relationships are concerned. Are we okay with everything? Yes, sir. Yeah, raising that. And let us now move on to our slide. Just a minute, I just forgot to where I did this screen. Okay. So, can you see the screen or not? Not yet, huh? So we talked about the four relationships, finish to start, start to start, finish to finish, and start to finish. Just look at this. When we draw them, you should draw them exactly as they are appearing here. You see, every activity has is shown as a box. Every activity is shown as a box. And there is always a starting edge of a box and a finishing edge of a box. Starting edge of a box and a finishing edge of a box. Can you say you are not looking at the same diagram I am looking at? Why is it so? Yeah. Now you are looking at it. So there is a starting edge of a box, and this is the finishing edge of the box. This is the starting and this is the finish. Now, if the relationship between these two boxes is finish to start, then the line should start from the finish of A activity and go to the start of B activity, like this. If the relationship is start to start, then I should get a line from the start of the activity, take it direct to the start of the other activity, and it is a better practice if I can write this relationship on top of this arrow, start to start. If the relationship is finish to finish, like this one,
I will take an arrow from the finish of the A and take it all the way to the finish of the B, and I will write finish to finish on it. Why I am writing finish to finish and start to start? Just to superimpose, that somebody may not confuse. But why I'm not writing, I did not write it on the finish to start relationship. You can write it, but because the most of the relationships are finish to start, therefore it will be a lot of clutter. Only clarification is required where the finish, the relationship is not finish to start. There you write whatever is the relationship, right? And how do you define the start to finish relationship? That would be something like getting a line out of the start of A activity and taking it all the way to the finish of the B activity and writing start to finish on top. Now, I have seen people drawing these diagrams. This is very sensitive, because if you don't do the make the right rules, you can mistake in making these diagrams, or the person who is seeing them, he can misinterpret them and he can come to the wrong conclusions. So all the four kinds of relationships should be shown as I have just shown you. Now, is it clear how are we drawing these relationships? Yes, sir, it is clear. Okay. Now, one more thing. What if there is a lead or lag? Lead and lag. What do we mean by lag? Correct, correct? जी पूरा तो लेना आपका नहीं दे रही हूँ. अच्छा, तो आप सोचोगे लैग बताइए क्या है. सर आपकी आवाज आज लेक्चर में थ्रू आउट कर रही है और मेरा भी बार बार कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो रहा है. ओहो, अच्छा अच्छा, मुझे आधी समझ आ रही आधी नहीं आ रही. इस वाले की नहीं मुझे आ रही, ऑनेस्ट टू बी ऑनेस्ट. सॉरी, बता लैग जो होता है वो क्या होता है, मैं ये पूछना चाह रहा था कि लैग कैसे शो करेंगे और वो क्या होता है. सर जब ओवरलैप करो या दरमियान में ज्यादा उनके आ रहा हो तब फ्लैग दिखाएंगे ना. नहीं, आपने दो बातें कह रही हैं, दोनों के अलग अलग मानी हो सकते हैं. लैग कौन सा है और लीड कौन सा है? लैग में आई गेस ज्यादा डिफरेंस आ जाएगा. मतलब जैसे जैसे क्या एग्जांपल दीजिए ना. सर देखें, दूसरा एक चीज में स्टार्ट एक टाइम पे होना था. एक्टिविटी ए जो है, इट्स सपोज टू स्टार्ट, एक्टिविटी बी इज सपोज टू स्टार्ट आफ्टर ए हैज फिनिश्ड, राइट. लेकिन उसके स्टार्ट होने के बाद में यानी देयर इज अ डिफरेंस, आई थिंक देयर इज अ डिफरेंस, राइट. बट ये डिफरेंस क्या है, कोई टाइम गैप है क्या है? सर टाइम गैप की, टाइम गैप, और ये टाइम गैप की क्या वजह हो सकती है कि बी एक्टिविटी को स्टार्ट नहीं किया जा सकता जब तक वो टाइम गैप ना दिया जाए? कोई वजह किसी एग्जांपल में आप दे सकती हैं? हो सकता है रिसोर्सेस ना अवेलेबल हो सकता है कि जिस कंस्ट्रक्टर के या जिस आपने जो लोग हाई किए हैं उनमें से किसी जो क्रूशियल पॉइंट था वहां पे मिस हो गया हो, या यानी यू नो कोई भी कंस्ट्रेंट आ गया. ठीक है, किसी हद तक. लेकिन बात यह है कि अगर रिसोर्सेज अवेलेबल हो तो उधर डिपेंडेंसी बन जाएगी ना. उधर डिपेंडेंसी है अगर किसी और चीज पे आने तो वहां से फिर वो डिपेंडेंसी बन जाती है, एक अलग डिपेंडेंसी बन जाती है. लेकिन यहाँ पर ऐसे है, जैसे फर्स्ट कहें आप दीवार पर पेंट कर रही हैं और पेंट करने के बाद आपने एक एक पेंटिंग हैंग करनी है. पहली एक्टिविटी है दीवार पर पेंट करना, दूसरी एक्टिविटी है उस पर एक पेंटिंग हैंग करना. यू कैन नॉट हैंग द फोटो द पोर्ट्रेट ऑन द वॉल बिफोर द वॉल हैज ड्राइड.
इसका मतलब है पेंट का खत्म हो जाना काफी नहीं है, उसकी ड्राइंग टाइम अगर जो हमें चाहिए जितना उसको खुश्क होने के लिए वक्त चाहिए वो बीच में गैप देना जरूरी है। जब आप कंफर्टेबली समझ लेंगे अब ये सही सूख गया है तो उसके बाद ही आप तस्वीर टांगेंगे ना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। तो देयरफॉर वो जो गैप है फर्स्ट में आपने कहा जी एक दिन का मैंने गैप देना है, एक दिन के बाद तस्वीर टांगेंगे, तो वो जो एक दिन है वो लैग है। इसी तरह जैसे गाजी ने एग्जाम्पल दी थी कि अगर हमने एक सीमेंट फाउंडेशन डाली है तो उसको 7 दिन का टाइम चाहिए जिसमें उसको सेट होने का, उसको क्योर होने का टाइम चाहिए, और उसके बाद ही हम उससे आगे का काम उसके ऊपर शुरू कर सकते हैं। अगर दीवार का बनना उसके ऊपर मुनसर है फाउंडेशन के बनने पर, तो फाउंडेशन के खत्म होने के 7 दिन का लैग देकर हम दीवार का काम शुरू कर सकते हैं। ये लैग है। ओके, तो ये हो गया जी लैग। और लैग को हम कैसे शो करेंगे? लैग क्योंकि टाइम गैप है और ये टाइम की एडिशन है, इतना टाइम एक्स्ट्रा लगता है, इसको हम प्लस के साइन के साथ शो करेंगे। अगर से ये फिनिश टू स्टार्ट रिलेशनशिप था ये वाला, तो मैं क्या, अगर इसके साथ लैग है तो मैं जरूर इधर एफ एस लिखूंगा, अदरवाइज मैं एफ एस नहीं लिख रहा था, लेकिन अगर लीड या लैग होगा तो फिर मैं लिखूंगा एफ एस। कितना इसमें है? प्लस, अगर एक दिन का है तो प्लस वन। एफ एस प्लस वन जो है इसका मतलब होगा कि ए का रिलेशनशिप बी के साथ फिनिश टू स्टार्ट है विद अ लैग ऑफ वन डे। मतलब यूं हुआ कि बी कैन नॉट स्टार्ट बिफोर वन डे हैज पास्ड आफ्टर द फिनिश ऑफ ए एक्टिविटी। गॉट इट? सर ये लीड भी तो हो सकता है ना कि ए हैज द लीड ऑफ, राइट? तो बिल्कुल लीड की एग्जांपल जरा आप दीजिएगा। अभी ये लैग था, अब अगर लीड हो तो क्या होगा जी? लीड सर माइनस होगा और वो स्टार्ट से होता है कि ए कैन स्टार्ट वन डे बिफोर बी। यस यस, जरूरी नहीं है स्टार्ट हो, मेरा मतलब हम एफ एस की अगर बात करें तो स्टार्ट होगा, लेकिन अगर एफ एस की करें तो क्या होगा? फिनिश वन डे बिफोर, ठीक है, उसमें एक दिन माइनस हो जाएगा। मिसाल के तौर पर मैं इसको कहूंगा एस एस माइनस वन क्या दू, इसका मतलब है कि ए एक्टिविटी के शुरू होने से एक दिन पहले बी को शुरू किया जा सकता है। बात समझ आई? मैं कहीं पर भी ये रिलेशनशिप लगा सकता हूं, लेकिन नेचुरली सबसे ज्यादा विजिबल और जो आसानी से समझ आता है वो फिनिश टू स्टार्ट के अंदर प्लस माइनस करना जरा आसानी से समझ आता है, लेकिन मैं आपको थ्योरेटिकली बता रहा हूं कि दिस रिलेशनशिप कुड बी लीड एंड लैग कुड बी एनीवेयर, दैट कैन बी पुट एनीवेयर। ओके जी, हम अभी सर डज इट मीन जी सर एक क्वेश्चन सर सर डज इट मीन कि लीड जो है वो एक्टिविटी के हमेशा स्टार्ट पे होगा और लैग जो है वो डिफाइन करेगा एक्टिविटी के फिनिश पे? नहीं, ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है, कहीं भी हो सकता है, एनी रिलेशनशिप, ऑल द फोर रिलेशनशिप आर इन फ्रंट ऑफ मी, मैं किसी भी रिलेशनशिप में लीड या लैग लगा सकता हूं। मतलब एस प्लस थ्री हो सकता है या एस एस माइनस टू हो सकता है, एफ एफ प्लस वन हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। ठीक, अच्छा जी, अभी हम अभी तक जो बात की है वी मस्ट बी क्लियर अबाउट द फोर रिलेशनशिप्स एंड द टू लीड्स और लैग्स हैं, इनके बारे में हम क्लियर है, तो अगर आप कहें तो फिर ऐसे आगे चलो जी। चलें सर। ओके जी, अब जब ये चीजें समझ आ गई ना, अब आपके लिए आगे का काम निश्चितन ज्यादा आसान हो जाएगा। क्या हो गया जी? ये वही चीज बताई हुई है जी इस डायग्राम में, कहां आ गए? आपके पास कुछ और स्लाइड है, मेरे पास कुछ और स्लाइड है। ओके, ये वही चीज जरा थोड़ा उसने उस तरह से बताई हुई है जैसे मैंने आपको बताया था कि वो एरो वहां से निकलना चाहिए और इस तरह से लिखा जा सकता है। जो भी कन्वेंशन इस्तेमाल करें इट शुड बी वेरी क्लियर, वाजे तौर पर पता होना चाहिए कौन सा रिलेशनशिप कहां से कहां जा रहा है
और अगर उसमें लीड या लैग है तो वो वाजे तौर पर डिपेंड होना जरूरी है। अभी हम आते हैं जी प्रेसिडेंस डायग्रामिंग की तरफ। ये वो तरीका है जिससे हम इस सीक्वेंस को एक डायग्राम की शक्ल में शो करते हैं, और ऑल्दो उस डायग्राम की शक्ल में आपको पहले दिखा चुका हूं, मैं दिखाता हूं आपको किस तरह से, जैसे ये था समथिंग लाइक दिस, एक नबी नहीं, अभी नहीं, अभी आपके सामने आएगा। और अभी भी नहीं, ये याद रखिए, ये डायग्राम अभी से कोई ना कोई स्टार्टिंग पॉइंट होना चाहिए और कोई ना कोई फिनिशिंग पॉइंट भी होना चाहिए, और ये दोनों फिनिश और स्टार्ट पॉइंट खुद से लगाने पड़ते हैं। ये एक्टिविटीज को अगर आप सीक्वेंस में जोड़ देंगे तो फिर क्या होगा कि ए एच और के से कहानी स्टार्ट हो रही होगी, ई जी और जे में खत्म हो रही होगी, लेकिन ना कोई एंड पॉइंट होगा ना कोई फिनिश स्टार्ट पॉइंट होगा। यू हैव टू ड्रॉ दीज स्टार्टिंग एंड फिनिश पॉइंट्स ऑन योर ओन, एंड वो एक्टिविटीज जो कि शुरू में इकट्ठी स्टार्ट हो सकती है उनको इस बिगिन पॉइंट के साथ जोड़ना होगा। इसी तरह जो आखिर में एक्टिविटी बचती है जो ई जी और जे है जैसे, उनका लिंक हमें एंड से जोड़ना होगा। ठीक हो गया जी, तो इस तरह की शक्ल होगी। नाउ व्हाट आई एम ट्राइंग टू डिस्क्राइब इज, ये रिलेशनशिप तो जो बीच में नजर आ रहे हैं आपको, अब आपको एक थोड़ा सा क्लियर होगा कि ये क्या लिखा हुआ है इसने एफ एस प्लस 15। इसको कौन इंटरप्रेट करेगा जी, ये एफ जी के दरमियान जो रिलेशनशिप है, इसको आबेद आप ट्रांसलेट कर सकते हैं क्या मतलब है एफ और जी के दरमियान क्या रिलेशनशिप है? सर इसका मतलब ये है कि एक्टिविटी जी जो है वो एफ के खत्म होने के बाद 15 दिन के बाद शुरू हो सकती है। वेरी गुड वेरी गुड। अच्छा जी, कुरातलैन बी और सी में जो रिलेशनशिप है वो क्या है? ब्रेवो चार्ली सर, स्टार्ट मैं इसको इंटरप्रेट कर देना जरा, कैसे इसको कहेंगे हम? बी का शुरू होना जरूरी है ताकि सी को शुरू किया जा सके, स्टार्ट टू स्टार्ट। अच्छा, एच और आई को देखें ये क्या कह रहे हैं जी, स्टार्ट टू स्टार्ट प्लस प्लस 10 डेज, मतलब 10 डेज मतलब क्या हुआ, 10 डेज का लैग आएगा, मतलब एच को शुरू करने के 10 दिन के बाद आई को शुरू किया जा सकता है, yes, sir. पहले नहीं किया जा सकता, राइट? यस सर, यस। और एल और जे रिजवान साहब? सर ये फिनिश टू फिनिश है, राइट? ये मतलब है कि जे विल फिनिश व्हेन एल हैज फिनिश्ड। ओके, एंड अ लिटिल मोर एक्सरसाइज इधर था एक और भी चल गया, अच्छा आगे होगा। ये भी आपके सामने एक डायग्राम आएगा, देखिए मुख्तलिफ कन्वेंशंस में ये बातें लिखी जाती हैं। कुछ लोग ये फिनिश स्टार्ट स्टार्ट सर्कल रिलेशनशिप नहीं लिखते, कुछ किसी तरह से लिखते हैं, लेकिन इंटरप्रेट करना आपको आना चाहिए। क्या आप मुझे बता सकते हैं बिल्ड प्रोटोटाइप और टेस्ट प्रोटोटाइप के दरमियान क्या रिश्ता है? जी फिनिश टू स्टार्ट, फिनिश टू स्टार्ट। टेस्ट प्रोटोटाइप और डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट के दरमियान क्या रिश्ता है? स्टार्ट टू स्टार्ट, स्टार्ट टू स्टार्ट है। जवाब गलत हो, जवाब गलत। वन सर, वन लिखा हुआ उसमें, एक प्लस लैग है सर वन डे का। एग्जैक्टली, सो डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट कैन नॉट स्टार्ट बिफोर वन डे आफ्टर टेस्ट प्रोटोटाइप, से पहले वो स्टार्ट नहीं किया जा सकता। टेस्ट प्रोटोटाइप के बाद एक दिन का गैप देना पड़ेगा, तभी डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट का काम स्टार्ट हो सकता है। और डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट और रिवाइज स्पेसिफिकेशन में क्या रिश्ता है सर? तो डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट के खत्म होने के 2 दिन के बाद रिवाइज स्पेसिफिकेशन शुरू हो सकती है, लेकिन एक एक चीज और भी ध्यान में रखें, देयर आर टू एरोज गेटिंग इनटू रिवाइज स्पेसिफिकेशन। सो रिवाइज स्पेसिफिकेशन हैज टू कंडीशंस टू फुलफिल। इसकी क्या कंडीशन बनती है?
टेस्ट प्रोटोटाइप खत्म हो चुका हो और डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट के खत्म होने के बाद दो दिन इफ द बोथ कंडीशंस आर सेटिस्फाइड ओनली देन द रिवाइज स्पेसिफिकेशन कैन स्टार्ट। ठीक है जी, अगर फर्ज कर लेते हैं कि टेस्ट प्रोटोटाइप आठवें दिन खत्म हो रहा है और डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट भी आखिर आठवें दिन खत्म हो रहा है, तो रिवाइज स्पेसिफिकेशन कब होगा? दसवें दिन के बाद सर। बिल्कुल, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट अमेंडमेंट है वो दो दिन का गैप दे रहा है। अच्छा, आप कहेंगे नहीं जी, तो टेस्ट प्रोटोटाइप आठवें दिन हो गया था तो अब हम रिवाइज स्पेसिफिकेशन शुरू कर सकते हैं। देखिए, दोनों डिपेंडेंसीज का पूरा होना जरूरी है। हमने कहा जब तक ये दोनों कंडीशंस पूरी ना हो जाए आप आगे नहीं जा सकते। इसका मतलब है एक कंडीशन भले पूरी हुई पड़ी हो, दूसरी कंडीशन जब तक पूरी नहीं होगी हम आगे नहीं जा सकते। जो जोन सी कंडीशन ज्यादा लंबा टाइम दे रही है वही अगले का स्टार्ट बनेगी। गॉट इट जी? अब मैं आपको बना हुआ चार्ट दिखाता हूं और इसको देख के, बल्कि इससे बेहतर जरा ये फॉर्मेट देख लीजिएगा। ये जो एक एक्टिविटी है उसका जो डब्बा था उस डब्बे को मैंने सब डिवाइड कर दिया है, बहुत सी इंफॉर्मेशन इसमें डाल दी है। और यही एक अच्छी बात है प्रेसिडेंस डायग्रामिंग की, दैट ऑल द इंफॉर्मेशन अबाउट एन एक्टिविटी इज एनकैप्सुलेटेड इनटू वन बॉक्स, देयर इज नो कंफ्यूजन, मतलब इट इज द कंप्लीट डेटा अबाउट दैट एक्टिविटी फुली कैलकुलेटेड, सो यू डोंट हैव टू वरी मच अबाउट इट। एंड इफ दिस डेटा इज प्रेजेंट एंड द नेटवर्क इज कनेक्टेड, देन गैंट चार्ट बनाना कोई मसला ही नहीं है। आप हाथ से बनाए, कंप्यूटर भूल जाए, यू कैन डू इट ऑन योर ओन, कोई मसला नहीं है, गलती का भी कोई चांस नहीं। इसमें आप देखिए, इन द सेंटर ऑफ इट आई हैव रिटन द नेम ऑफ द डिस्क्रिप्शन ऑफ द एक्टिविटी विच कुड बी कंस्ट्रक्ट वॉल, देन एक्टिविटी लेबल इज द नंबर यू हैव गिवन इट, इट कुड बी ए बी सी और 1 2 3 और व्हाटएवर और ए पॉइंट 1 और व्हाटएवर यू वांट टू कॉल, जो लेबल देना चाहते हैं वो आप रख ले। हम एक्सरसाइज पर्पजेस के लिए अल्फाबेट्स ले लेते हैं। फर्ज करें एक्टिविटी लेबल मैंने कहा ए, ड्यूरेशन में उसकी मुद्दत लिखी जाएगी एंड रेस्ट ऑल द एरिया फील्ड्स अर्ली स्टार्ट अर्ली फिनिश लेटेस्ट स्टार्ट लेटेस्ट फिनिश एवरीथिंग इज टू बी कैलकुलेटेड। नाउ इंटरेस्टिंगली द ओनली डेटा रिक्वायर्ड इज ड्यूरेशन, रेस्ट एवरीथिंग विल बी कैलकुलेटेड अकॉर्डिंग टू दैट। सो मैं आपको भी ये दिखाता हूं करके भी। आप ये देखिए कि अगर हम ये एज्यूम करते हैं कि हमें स्टार्ट डेट का नहीं पता एंड स्टार्ट डेट इज जीरो, राइट, फर्ज कर लेते हैं कि ये एक्टिविटी जो हम करने लगे हैं ये पहली एक्टिविटी है। सो स्टार्ट डेट अगर जीरो है तो वो जीरो पे स्टार्ट हो जाएगा, तो अर्लीस्ट स्टार्ट ऑफ दिस एक्टिविटी कुड बी जीरो एंड इफ इट टेक्स वन डे, अगर इसकी ड्यूरेशन एक दिन है तो जीरो में एक जमा कर लीजिए, तो अगर मैं अर्लीस्ट स्टार्ट जीरो करूं तो अर्लीस्ट फिनिश क्या बनेगा जी? वन बनेगा। अच्छा जी, अब जब ए के बाद बी आता है, फर्ज करें इसके बाद फिनिश टू स्टार्ट में अगली एक्टिविटी बी है, तो बी जो है उसका अर्लीस्ट स्टार्ट वही बन जाएगा जो इसका अर्लीस्ट फिनिश था। मेरी बात समझ रहे हैं? जी सर। सर दोबारा जरा देखिए, अर्लीस्ट स्टार्ट और अर्लीस्ट फिनिश, इस ए का तो समझ आ गया ना, वी विल स्टार्ट इट फ्रॉम डे जीरो, वन डे इट विल टेक एंड इट विल फिनिश ऑन डे वन, राइट। एंड एज वी हैव टेकन जीरो फ्रॉम द स्टार्ट डेट, नाउ फॉर बी एक्टिविटी वी विल टेक अर्लीस्ट फिनिश ऑफ ए एज इट्स अर्लीस्ट स्टार्ट, तो ए किधर आया था, वन आया था, तो मैं कहूंगा बी को मैं वन को स्टार्ट करूंगा और से कि वो चार दिन की है, वन प्लस फोर, उसका अर्लीस्ट फिनिश आ जाएगा, क्या आ जाएगा? अर्लीस्ट फिनिश ऑफ बी विल बी फाइव, और इस तरह से हम आगे आगे नेटवर्क डायग्राम में चलते चले जाएंगे टिल द एंड ऑफ द प्रोजेक्ट, और हम सिर्फ ये दो डेट्स कैलकुलेट करते जाएंगे, अर्लीस्ट स्टार्ट अर्लीस्ट फिनिश, अर्लीस्ट स्टार्ट अर्लीस्ट फिनिश, वी विल नॉट टॉक अबाउट द लेटेस्ट स्टार्ट लेटेस्ट फिनिश एज येट। ये वो डेट्स हैं
कि इन एक्टिविटीज को जल्द अज जल्द अगर शुरू किया जाए तो कब किया जा सकता है, जल्द अज जल्द कब शुरू किया जा सकता है, तो ये मेरा जवाब अर्लीस्ट है। ठीक हो गया जी। और जब मैं एंड में पहुंचूंगा, जब मैं वो जो एंड वाला आखिरी जहां पे सारी एक्टिविटीज के पास आके मिल रहे हैं, जो फिनिश पॉइंट है, अगर से के वहां पे मुझे टोटल प्रोजेक्ट की मुद्दत पता चलेगी पहली दफा, इससे पेशतर अगर मैं कह रहा था ये प्रोजेक्ट इतनी देर का है तो वो मेरे अंदाजे तो हो सकते हैं, हकीकत नहीं हो सकता। दिस इज द ओनली वे थ्रू अ नेटवर्क डायग्राम वी विल गेट एन एग्जैक्ट टाइम फॉर द प्रोजेक्ट, जो मेरे एंड के ऊपर डेट पहुंचेगी। फर्ज करें 54 डेज पहुंची है, तो इससे मुझे पता चलेगा कि ये प्रोजेक्ट 54 डेज का है। ये मैं आपको यकीन से कहता हूं कि अगर ये काम ना किया तो आपको कभी पता चल ही नहीं सकता कि एग्जैक्टली आपका प्रोजेक्ट कितने दिन का है। लेकिन हम तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट करते हैं, बगैर नेटवर्क डायग्राम के करते हैं। इसका मतलब है हम कहीं ना कहीं अंदाजे लगाते हैं, अप्रोक्सीमेशंस करते हैं, और फिर उन्हीं अप्रोक्सीमेशंस को जो कि फॉल्टी है, जो प्रीमाइज ही गलत है, उसके ऊपर कामयाब होके फिर तालियां भी बजाते हैं कि हमने क्या कमाल कर दिखाया। तो हम यूं समझ लीजिए कि हम एक झूठ के पीछे भाग रहे होते हैं और उस झूठ को अचीव करके खुश होते हैं, और हमें पता नहीं होता कि सक्सेस इससे बेहतर भी हो सकती थी। हम सक्सेस उसी को मानते हैं जो हमने हासिल किए। तो जनाब ये आपको सिर्फ इसी सूरत में पता चल सकता है, और मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। अब जब आपको पता चल गया कि ये प्रोजेक्ट 54 डेज का है, अब हम लेटेस्ट यही डेट है ना जी, प्रोजेक्ट इससे ज्यादा लेट तो नहीं होना चाहिए ना, 54 डेज है ना प्रोजेक्ट के, तो प्रोजेक्ट को 54 से लेट नहीं होने देना चाहते ना। ड्यूरेशन आपको पता चल गई कि ये प्रोजेक्ट 54 डेज का है, अब मेरी ख्वाहिश है कि अब ये 54 डेज में ही हो जाए। लेकिन जब मैं कहता हूं कि ये 54 डेज में होगा, तो तमाम एक्टिविटीज अगर लिथार्जिक हो जाए, एवरीवन स्टार्ट्स वेटिंग फॉर द लास्ट टाइम टू फिनिश एंड एवरीथिंग इज यू नो क्या कहते हैं क्लस्टर्ड टुवर्ड्स द एंड, व्हाट कुड बी द लेटेस्ट डेट व्हेन एन एक्टिविटी कैन फिनिश। इफ आई नो दैट दैट इज द प्रेशर इम्पोज ऑन द एक्टिविटीज फ्रॉम द एंड डेट। वो जो हम पहले बात नहीं कर रहे थे कि फिनिश डेट से पहले तो हम नहीं फिनिश कर सकते ना किसी चीज को, उसके बाद तो फिनिश नहीं कर सकते, उस तरह की कर सकते। तो ये उधर से हमें जो प्रेशर जो आ रहा है, इसको मैं बैकवर्ड भेजूंगा। ये जो पहले हमने अर्लीस्ट डेट निकाली थी, इसको कहते हैं फॉरवर्ड पाथ, जो हमें ड्यूरेशन तक ले जाता है। ड्यूरेशन से हम पीछे की तरफ जब धक्का देते हैं, उसको कहते हैं बैकवर्ड पास, और इस बैकवर्ड पाथ में पास में हम लेटेस्ट फिनिश से स्टार्ट करते हैं और एक प्रोजेक्ट के स्टार्ट डेट तक जाते हैं। इसके अलावा ये इनके दरमियान का जो फर्क है, लाजमी बात है जो एक्टिविटी में कोई अनाउंस ना हो उसकी अर्लीस्ट डेट्स और लेटेस्ट डेट्स दोनों बराबर होंगी, इसमें कोई गुंजाइश नहीं है कि अगर हम 2 को शुरू करें तो 4 को खत्म हो जाएगी, 6 को शुरू करें तो 8 को खत्म हो जाएगी। इसका मतलब है इसको 2 को 2 से लेके 6 तक कभी भी शुरू किया जा सकता है, 2 दिन की एक्टिविटी है तो 2 से 6 कभी भी स्टार्ट किया जा सकता है ना। तो 2 से 6 के दरमियान का जो फर्क है उसको मेरी गुंजाइश कह ले, मेरा फ्लोट कह ले। तो अगर मैं स्टार्ट के हिसाब से अर्लीस्ट का बनता था 2 और लेटेस्ट स्टार्ट बनता था 6, तो 6-2 हो जाएगा 4 दिन का फ्लोट। ये मैं अगर फिनिश डेट से मिलाऊं तो भी यही जवाब निकलेगा, उधर 2 और 6 था ड्यूरेशन, 2 दिन थी तो अर्लीस्ट फिनिश होगा 4 और 8, 8 में से भी 4 निकाल दूं तब भी 4 ही आएगा, तो फ्लोट दोनों से केसेस में सेम होगा। मैं अर्लीस्ट लेटेस्ट फिनिश माइनस अर्लीस्ट फिनिश करूं या लेटेस्ट स्टार्ट माइनस अर्लीस्ट स्टार्ट करूं, फ्लोट मेरा जी रहेगा। ये है जी मेरा इंपॉर्टेंट डाटा। इसके अलावा एक ऑप्शनल डाटा है विच कैन बी इंटरेस्टिंग टू नो बट इट इज नॉट रियली नेसेसरी फॉर योर कंप्यूटेशंस एंड दैट इज स्पैन। ये वो मुद्दत है, ये टोटल मुद्दत वो है
जिसके अंदर कोई एक्टिविटी हैपन हो सकती है। मिसाल के तौर पे जल्द अज जल्द मैं इस एक्टिविटी को 2 को स्टार्ट करता हूं और 6 को खत्म करता हूं, लेकिन अगर लेटेस्ट फिनिश करूं तो 6 को स्टार्ट करके 8 को फिनिश करता हूं। इसका मतलब है इस एक्टिविटी के हैपन होने के लिए जो स्पैन अवेलेबल है वो 2 से 8 तक है। एक्टिविटी तो 2 दिन की है, मैं इसको 2 से 4 भी कर सकता हूं, 3 से 5 भी कर सकता हूं एंड 6 से 8 भी कर सकता हूं। तो मेरे पास टोटल स्पैन जो है वो 2 से 8 के दरमियान है, मतलब 8 - 2 अगर किया जाए तो 6 दिन का स्पैन। या अगर मैं इसकी ड्यूरेशन को इसके फ्लोट में जमा कर दूं तो भी वही जवाब आएगा, 2 दिन की ड्यूरेशन थी, 4 दिन का फ्लोट था, 2 जमा 4 6। तो ये क्रॉस चेक कैलकुलेशन है, फ्लोट में भी 2 कैलकुलेशन दोनों तरफ से करके देख लें, अगर जवाब सेम है तो आपकी कैलकुलेशन ठीक है, और स्पैन में भी दोनों कैलकुलेशन करके देख लें, अगर जवाब ठीक है तो आपकी कैलकुलेशन ठीक है। जी ये आपको बॉक्स की डिस्क्रिप्शन समझ आ गई? जी जनाब। ओके, अभी हम जा रहे हैं इसका न्यूमेरिकल समझने के लिए कि ये फ्लो कैसे कर रहा है। हाँ जी, अभी आपके सामने आ जाता है जी। राइट, कैन यू सी दिस चार्ट? यस सर। ओके, यस सर। नाउ दिस इज ऑल कैलकुलेटेड एंड सॉल्व, एवरीथिंग इज सॉल्व, जस्ट फॉलो मी, मैं आपको रन थ्रू देता हूं इसका। फर्ज करें कि सवाय ड्यूरेशंस के, एक्टिविटी लेबल के और एक्टिविटी डिस्क्रिप्शन के और कुछ नहीं दिया हुआ, बाकी सब कुछ हम अभी कैलकुलेट करेंगे, बाकी सब कुछ खाली पड़ा हुआ है। आई ओनली नो दिस इज 6, 4, 10, ये ड्यूरेशन सिर्फ मुझे पता है और कुछ भी नहीं पता, और मुझे रिलेशनशिप पता है कि कौन किससे कैसे कनेक्टेड है। फॉर एक्सरसाइज पर्पजेज ऑल द रिलेशनशिप्स आर फिनिश टू स्टार्ट, सारी फिनिश टू स्टार्ट है। ओके, इफ द स्टार्ट इज 0, इफ द स्टार्ट इज 0, then the earliest start of all the beginning activities which are A, B and F will also be 0. Can you see the earliest start of A, B and F? Kya ye tino 0 hai? Okay. See, let's go to A and find the earliest finish. 0 plus duration kitni hai? 6 weeks. 0 plus 6, the earliest finish will be 6. For B, it will be 4. For F, it will be 10. Let's only calculate the earliest dates in the first forward pass. A se gaya C ki taraf, 6 idhar aa gaya. 6 mein 3 jama kiya, 9. डी से चलिए डी की तरफ और ई की तरफ, दोनों तरफ 4-4 चला गया, इधर भी 4 चला गया अर्ली स्टार्ट में, इधर भी 4 चला गया। डी से अर्ली फिनिश बना 4-4 8 और ई से 4 जमा 3 7। एफ से देखिए, नहीं एफ को छोड़े, सी और डी को देखते हैं। सी और डी एच की कंडीशन है, एच कैन नॉट स्टार्ट अंटिल एंड अनलेस सी एंड डी बोथ हैव फिनिश्ड। When is D, C finishing? 9. When is D finishing? 8. क्या डेट होनी चाहिए एच के स्टार्ट की? 9. Why? Why not 8? वो कंडीशन है कि C has to finish. Both have to finish. Though 8 has finished a day earlier, but we have to wait. We will have to wait for C to finish as if we can start H. Therefore, the longer duration will be taken as the start of H. So 9 plus 2, 11. Is the path se finish mein main pahunch gaya, 11. G reh gaya tha,
जी में क्या है, इसमें भी दो आ रहे हैं, ई से आ रहा है 7, एफ से आ रहा है 10, हायर फिगर 10, 10 प्लस 3 30. सो बाय दिस आई नो आई अंडरस्टैंड दैट माय प्रोजेक्ट हैज टू एंडिंग एक्टिविटीज एच एंड जी. एच इज फिनिशिंग ऑन 11, जी इज फिनिशिंग ऑन 13. व्हेन विल माय प्रोजेक्ट फिनिश? 13. आई विल टेक द हायर फिगर. तो फिनिश इज 13. Now this, मुझे 13 वीक्स का पता चल गया, मेरे प्रोजेक्ट की ड्यूरेशन मुझे पता चल गई, मुझे नहीं पता था पहले. मैं अक्सर जब लोगों से पूछता हूँ ना जी कि आपकी एक्टिविटीज हैं, आपको उनकी ड्यूरेशन का पता है तो आप बता सकते हैं कि कितनी ड्यूरेशन है, तो अक्सर लोग यही करते हैं कि सारी एक्टिविटीज की ड्यूरेशन को जमा करके बता देते हैं. क्या ख्याल है, ऐसा हो सकता है जी? बिल्कुल सही. जब तक हम सीक्वेंस नहीं बनाएंगे उस वक्त तक हमें ये नहीं पता चलेगा कौन कौन से काम पैरेलल हो रहे हैं. अगर आप कहते हैं कि सारी एक्टिविटीज की ड्यूरेशन जमा कर दो, इसका मतलब है एवरीथिंग इज गोइंग इन सीक्वेंस, मतलब एक लाइन में काम हो रहे हैं एक के बाद एक, एक के बाद एक, एंड दैट इज द वर्स्ट काइंड ऑफ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट वन कैन डू. और मैं आपको ये यकीन दिलाता हूं, आप अपने प्रोजेक्ट पे ये अप्लाई करने की कोशिश करें, पहली दफा जब आप प्रोजेक्ट करेंगे, पहली दफा जब आप नेटवर्क डायग्राम बनाएंगे, तो आपका सीक्वेंस में बनेगा, क्योंकि ह्यूमन माइंड थिंक्स इन अ सीक्वेंस. लेकिन जब आप उसमें जरा गौर फिक्र करेंगे, आप कहेंगे हाँ यार जो फलाना काम हो रहा है तो मैं ये भी तो कर सकता हूं, फिर आपके पार्ट्स बने. लेकिन ये बिल्कुल नॉर्मल है. अभी मैं यूनिवर्सिटीज में पढ़ाता हूँ और वहां मैंने पेपर में यही दिया, आप यकीन करें कि 99% स्टूडेंट्स ने जो नेटवर्क डायग्राम बनाया है वो सीक्वेंस में, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, क्योंकि प्रैक्टिकली आपको समझ ही नहीं आता. मैंने उनको कहा कि जनाब आपने एक इवेंट ऑर्गेनाइज करना है, कैसे करेंगे? उन्होंने कहा जी पहले ये, पहले जनाब हम प्लान करेंगे, फिर हम जाएंगे मार्केट में इश्तहार देंगे, ब्रोशर छपवाएंगे, फिर ये करेंगे, सब कुछ सीक्वेंस में. जबकि आप जब इश्तहार दे रहे थे, आप कोई और भी काम कर सकते थे, तीसरा काम भी कर सकते थे, फिर कई चीजें पैरेलल में हो सकती है. लेकिन शुरू शुरू में जब पहली दफा आप चीजों को फॉर्मुलेट कर रहे होते हैं तो ये बात अक्सर खोपड़ी में नहीं आती और हम बड़े खुश होते हैं क्या डायग्राम मैंने बनाया. ये चीज ओके. अब आइए बैकवर्ड पास पे. अब जब मुझे पता चल गया ये 13 वीक्स का प्रोजेक्ट है, तो मेरी फिनिशिंग एक्टिविटीज क्या है? एच और जी. लेट अस एज्यूम दैट बोथ ऑफ दीज एक्टिविटीज आर सो लेथार्जिक दैट दे वांट टू फिनिश ऑन 13. जी तो पहले 13 में स्टार्ट खत्म हो रहा था, तो 13 - 3 10 आ जाएगा उसका लेटेस्ट स्टार्ट डेट. जो एच है उसका 13 - 2 11 आ जाएगा. गॉट इट जी? एच से पीछे चलूं, एच से पीछे, तो ये 11 वापस भेज देगा. एच जो है ये वापस भेजेगा सी और डी को 11 का फिगर, मतलब सी का लेटेस्ट फिनिश 11 तक हो सकता है, इससे ज्यादा लेट नहीं हो सकता. डी का लेटेस्ट फिनिश 11 हो सकता है, और अगर सी 11 को हो तो 11 - 3 लेटेस्ट स्टार्ट हो जाएगा सी का 8, और डी का लेटेस्ट स्टार्ट हो जाएगा 11 - 4 7. जी से चलिए, जी का लेटेस्ट स्टार्ट था 10, तो ई और एफ को हम लेटेस्ट फिनिश कर सकते हैं 10 को. देयरफॉर 10 उसका लेटेस्ट फिनिश बन गया ई का, और 10 ही बन गया एफ का. ई में मैंने जब 10 में से 3 निकाले तो 7 आ गए, और जब मैंने एफ में 10 से 10 निकाले तो 0 आ गए. अब हमारा मसला है कि डी और ई का. डी और ई दोनों कंडीशंस पूरी होंगी तो भी फिनिश हो सकता है. डी का फिनिश लेटेस्ट स्टार्ट जो है वो एफ है, 7 है, और ई का भी 7 है. इत्तेफाक की बात है, ये फर्क भी हो सकते थे. लेकिन अब मैं यहां पे जो चीज आपको दिखाना चाह रहा हूं वो ये है
कि अगर ये 7 और 8 होते तो आप क्या फिगर लेते जी? अगर ये 7 और ये 8 होता डी का लेटेस्ट स्टार्ट 7 होता और ई का 8 होता तो आप क्या फिगर लेते? 8 लेते सर। ओके, यही मेरा पॉइंट था कि जब हम आगे की तरफ जा रहे थे तो आप गौर कीजिए कैलकुलेशन आगे की तरफ जमा हो रही है, तो जो आगे की तरफ होता है वो पीछे की तरफ नहीं होता, वो उल्टा हो जाता है। जाते हुए फॉरवर्ड पास में हमने बड़ा फिगर लिया था, अब हम उल्टा जा रहे हैं ना बैक ट्रैक रिवर्स इंजीनियरिंग, तो यहां से हम छोटा वाला लेंगे। अगर 7 और 8 होता तो मैं 7 लेता। बात समझ आई जी? जी आबिद जी सर समझ तो आ गई, थोड़ा एक्सप्लेन सर थोड़ा सा। सर देखिए बात ये है, आप चूंकि यहां बना नहीं हो रहा इसलिए थोड़ी कंफ्यूजन हो सकती है। बात ये कि आप जरा गौर कीजिए, अगर ई 8 होता स्टार्ट फर्ज कर लेते, बी 8 को लेटेस्ट स्टार्ट हो सकता है और डी 7 को लेटेस्ट स्टार्ट हो सकता है, ऐसे ही है ना जी सर? ओके, अब बात ये कि अगर मैं इसको 8 बड़ा वाला फिगर ले लेता तो ये दूसरे पाथ तो कंडीशन ही पूरी ना होती। अगर मैं यहां 8 ले लूं, इसको जरा उल्टा पड़े, ये लेट मी ड्रॉ इट देयर ताकि कंफ्यूजन ना हो। चला गया। देखिए फर्ज करें कि ये फर्ज करें 8 होता और मैं ये 8 ले लेता, इसको 8 ले लेता, ये बात नजर आ रही है अबे? जी सर नजर आ रही है। अगर मैं ये 8 ले लेता तो गलत होता, क्यों? क्योंकि आप इधर इधर से ही फॉरवर्ड चलिएगा, इसी 8 से फॉरवर्ड चलिएगा, बी के खत्म होने के बाद डी ने होना है ना, ये कैसे मुमकिन है कि ये 8 को खत्म हो और ये 7 को शुरू हो जाए? बात समझ आ रही है? यस सर, यस सर आ रही है सर। अगर मैं 7 लूंगा तो वो मसला हल हो जाएगा, ठीक है जी? जी जनाब, बाकी सबको ये बात क्लियर हुई कि हमने लोअर फिगर क्यों लिया हुआ है जब बैकवर्ड पास लेते हैं और दो लाइनें एक जगह आके मिलती हैं तो हम लोएस्ट फिगर क्यों लेते हैं? किसी को डाउट हो तो अभी बता दें। ये पॉइंट है जी बी का एंड, इस पॉइंट में हम खड़े हैं, यहां पे दो लाइनें आ रही हैं डी और ई से, और हमने ये जस्टिफाई किया कि यहां चूंकि दोनों तरफ से 7 आ रहा है तो बहुत अच्छी बात है, हम 7 ले लेते हैं, लेकिन अगर एक तरफ से 7 और एक तरफ से 8 हो रहा होता तो हम बड़ा फिगर लेते या छोटा, तो बड़ा लेने का हमें नजर आ गया कि नुकसान है, वो गलत है, हमें छोटा फिगर लेना पड़ेगा क्योंकि हम रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहे हैं, हम बैकवर्ड जा रहे हैं, तो हम 7 और 8 की ऑप्शन होती तो भी 7 ही लेते। तो 7 आ गया, 7 में से 4 निकले, 3 को हम इसको लेटेस्ट स्टार्ट कर सकते हैं, और इसी तरह ए को निकाल लीजिए, 8 सी से आया उसका लेटेस्ट स्टार्ट, इसका फिनिश बन गया 8 1 6 2। याद है, क्लियर है जी? यस सर। अब जरा देखिए हम निकालते हैं फ्लोट, एक ए में देखिए 8 और 6 का फर्क, तो 2 माइनस 0 2, दोनों तरफ से 2 ही आएगा, और अगर दोनों तरफ से 2 आ गया है तो यहां पर फ्लोट वाली जगह पर 2 लिख दीजिए, 2 वीक्स। इसी तरह बी में चले जाए, 7 में से 4 निकाले, 3 3 में से 0 3, ओके हो गया। यहां देखिएगा एफ में 10 में से 10 0, 0 में से 0 0, यहां फ्लोट 0 वीक्स है। सी में 2 3, टी में 3, ई में एच में 2 और जी में 0। क्या मेरा समझ आ गया कि ये फ्लोट कैसे निकलेगा?
फ्लोट समझ आ गया जी सर? यस सर। ओके, डाउट को यह छोड़िए क्योंकि मैंने भी आपसे क्वेश्चन कराना भी है, इसमें कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, गलती भी नहीं होनी चाहिए। स्पैन, स्पैन के दो तरीके हैं। एक तो ये स्पैन है जी, एक को देखिए, आठ पे लेटेस्ट खत्म होगा, अर्लियर स्टार्ट जीरो है, लेटेस्ट फिनिश और अर्लियर स्टार्ट के दरमियान फर्क स्पैन है 8 वीक्स, 8 माइनस 0 8। या कंफर्म करना चाहते हैं तो ड्यूरेशन है 6 वीक, फ्लोट है 2 वीक, 6 जमा 2 भी 8 बनता है, कंफर्म। ये ऐसी कैलकुलेशंस है जो आप साथ साथ कंफर्म भी कर सकते हैं। अगर आप यहां कंफर्म करते जाएंगे तो जितना बड़ा चार्ट क्यों ना हो गलती नहीं हो सकती, पकड़ लेंगे आप। बी में आप देखिए 4 और 3 7 और 7 माइनस 0 भी 7 10 और 0 7 10। एफ एफ की बात करो, एफ की ड्यूरेशन और एफ का फ्लोट, फ्लोट 0 है, 10 प्लस 0 10, 10 माइनस 0 10। सी 3 प्लस 2 5, 11 माइनस 6 भी 5, 4 प्लस 3 7, डी का 11 माइनस 4 भी 7। ई में चलिए 3 जमा 3 6 10 माइनस 4 6। एच में देखिए 2 जमा 2 4 13 माइनस 9 भी 4। और जी में 3 जमा 0 3 और 13 माइनस 10 भी 3। कोई शक तो नहीं है जी? नो सर, क्लियर है। ओके ओके राइट। अब हम ये करते हैं कि इसकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करते हैं। मैं आपको एक प्रॉब्लम देता हूं और आपने उसको सॉल्व करना है। कर पाएंगे जी? यस सर। अच्छा, मैं आपको नेटवर्क की शक्ल में प्रॉब्लम नहीं देने वाला, मैं आपको डेटा की शक्ल में दूंगा, आपने उस डेटे को नेटवर्क डायग्राम में कन्वर्ट भी करना है, स्टार्ट पॉइंट बनाना है, सारी चीजें बनानी है और आखिर में जाके उसको एंड पॉइंट पे जोड़ना है। ड्यूरेशन मैं बता दूंगा, उसको उसके अंदर डालना है और उसको कंप्यूट करना है क्विकली। तो मैं ये वाइट स्क्रीन के ऊपर इसको ओके ड्राई नहीं कर रहा हो, एक मिनट रहा मुझे इसको सीधा करने में। सर ये होमवर्क ही मिलेगा, क्लास वर्क में नहीं हो सकता मुझे लग रहा है। क्यों नहीं हो सकता जी? होगा, बिल्कुल होगा, मिनटों में होगा, तो मसले नहीं है, बस ये थोड़ा सा ये हमारा प्रेडिमेंट निकल जाए। स्क्रीन वाइट जी। चले आप डाटा लिख लीजिए जी, मैं इस पर लिखूंगा, बहुत देर लगेगी, मैं डाटा आपको बोलता हूँ, आप उसको लिखिए। ए एक्टिविटी
पहले आप लिखिए ऊपर एक्टिविटी नेम नंबर लेबल, एक्टिविटी नेम को स्किप कर देते हैं, इसके बाद इसकी ड्यूरेशन, फिर इसका प्रीडिसेसर, बस रिलेशनशिप सारी फिनिश स्टार्ट ही होगी। ए एक्टिविटी चार दिन, प्रीडिसेसर कोई नहीं, बी एक्टिविटी छह दिन, प्रीडिसेसर कोई नहीं, सी एक्टिविटी दो दिन, प्रीडिसेसर कोई नहीं, डी एक्टिविटी पांच दिन और इसका प्रीडिसेसर है ए, और ई एक्टिविटी तीन दिन और इसका प्रीडिसेसर है बी और डी दोनों, एफ एक्टिविटी का दो दिन और इसका प्रीडिसेसर है सी और ई, और बस जी इतना छोटा सा ही काफी है। सर डी का प्रीडिसेसर कौन है? ए, ई का बी और डी, सी का एफ का सी और ई, इतना। सॉरी, एफ का सी, एफ का सी चार्ली और ई, ए फोर डेज प्रीडिसेसर कोई नहीं, बी सिक्स डेज प्रीडिसेसर कोई नहीं, सी टू डेज प्रीडिसेसर कोई नहीं, डी फाइव डेज प्रीडिसेसर ए, ई थ्री डेज प्रीडिसेसर बी एंड डी, एफ टू डेज प्रीडिसेसर सी एंड ई। क्विकली ड्रॉ दी डायग्राम एंड डू दिस, डू दिस, मैं भी आपके साथ ही ड्रॉ कर रहा हूँ। ओके सर, थैंक यू।
जी राजी राइट जी हो गया क्रिटिकल पाथ आपका क्या बना जी क्रिटिकल पाथ ना सर ADEF ओके 14 वीक का यही बन रहा जी जी सर ओके और 14 डेज जी सर राइट और सर बताइए ये बताइए मैं आपसे रैंडमली क्वेश्चन करता हूँ बी एक्टिविटी का लेटेस्ट फिनिश क्या है जी आबिद सर बी का बी एक्टिविटी ब्रेवो एक्टिविटी का लेटेस्ट फिनिश क्या है नाइन ओके जी सर कुरत में सी एक्टिविटी का फ्लोर कितना है जी राजी सी एक्टिविटी का फ्लोर 10 सर 10 ओके ई एक्टिविटी का स्पैन रिजवान सर 6 ई एक्टिविटी का स्पैन 6 राजी इज इट ओके ई एक्टिविटी का स्पैन 3 सर 3 और रिजवान साहब रीचेक बाय 6 3 सर नहीं 3 है सर 3 हो गया जी ओके कुरत मैं आपके पास वापस आता हूँ बी एक्टिविटी का स्पैन क्या है बी का स्पैन 9 है ओके बी का स्पैन 9 है राइट अच्छा ये मैं क्विकली यही सारी चीजें जो आपने बताई हैं, ये इतना डाटा काफी होता है गैंट चार्ट बनाने के लिए मैं आपको गैंट चार्ट आपके सामने डेवलप करके बताता हूं आप ये देखिए कि मुझे पता है कि मेरा प्रोजेक्ट 14 दिन का है और इसको मैं राउंड कर लू अपर साइड के ऊपर से मैंने कहा जी 15 मैंने ये लाइन लगा दी 5, 10 और ये 15 नीचे का मैंने रख लिया टाइम और ये ABCDEF हो गया ए आपने कहा 0 से स्टार्ट करके 4 तक जाना है ये तकरीबन 4 यहां पे आएगा ये मैंने जनाब एक ही बार बना दी इनकी बार है 0 से 6 तक तो ये तकरीबन थोड़ा यहां तक आ जाएगा ये बी की बार आ गई और बेहतर होगा अगर मैं इसके ऊपर साथ साथ लिखता जाऊं हर बार के ऊपर कि ये बार कहां से अर्लीस्ट डेट लिख रहा हूं मैं 0 से 4 ये किसकी बार है ये ए की बार है और इसके ब्रैकेट में इसके आगे मैं इसकी ड्यूरेशन भी लिख दूं ये आपको बाद में पता चलेगा ये कितनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है 0, 6 ये जनाब बी और ये है 6 डेज का सी जो है वो 0 से 2 है 0 से 2 ये जनाब 2 डेज का इसके बाद डी जो है वो चूंकि 4 के बाद शुरू हो रहा है तो यहां से शुरू होगा और ये जाना है 9 तक ये तकरीबन यहां तक जाएगा
ये फोर से शुरू हुआ नाइन तक गया और ये है जी डी और ये कितने दिन का था, पांच दिन का, आगे ही मैंने ये फाइव किया और ई जो है वो नौ से बारह है, ये नौ है और ये बारह है, नौ से बारह एंड दिस इज ई और ये है जी तीन दिन की और इसके बाद है एफ दो दिन की यहां से यहां तक ये एफ आ गया जी। तो ये जनाब मेरा 14 दिन में प्रोजेक्ट हो गया। मजे की बात ये है कि ये मेरा क्रिटिकल पाथ है, यहां से आया यहां गया, यहां से आया यहां गया, यहां से आया यहां गया, यहां से आया और यहां, या देख रहे हैं दिस इज माय क्रिटिकल पाथ और अभी तक इसमें अर्लीस्ट डेट शो हो रही है, इसके अंदर क्रिटिकल पाथ शो हो रहा है, इसमें सारी एक्टिविटीज शो हो रही है और जो चीज शो नहीं हो रही वो लेटेस्ट डेट नहीं हो रही और स्पैन नहीं हो रहा और फ्लोट नहीं हो रहा। अगर मैं वो चीजें भी प्लॉट कर लूं, अब मैं लेटेस्ट प्लॉट करता हूं, लेट मी ट्राई टू चेंज द कलर ऑफ द पेन, किसी चीज की जरूरत होती है तो वो गायब हो जाती है। अच्छा जी लेटेस्ट चेंज बताइएगा, एक ही तो वही है जीरो से फोर, ये मैं ब्लू में बना रहा हूं, पता नहीं आपको नजर आ रहा है, ये जनाब ये एक बी की क्या है वो है थ्री टू नाइन, मतलब ये तकरीबन यहां से शुरू करके और यहां तक, ये नजर आ रहा है जी बी के ऊपर जो मैंने बनाया है नीले रंग में, ठीक है, ये थ्री से नाइन है। अब मजे की बात ये कि इस जीरो से अर्लीस्ट स्टार्ट से अर्लीस्ट फिनिश के दरमियान जो डिस्टेंस है ये वाला डिस्टेंस, दिस इज कॉल्ड फ्लोट। इसी तरह जो लेटेस्ट फिनिश है ये वाला, ये सिक्स, सिक्स से नाइन तक का डिफरेंस, ये भी मेरा फ्लोट है। सो दोनों तरफ से फ्लोट तीन तीन दिन ही बनेगा और अगर इसके आखिरी पॉइंट से लेटेस्ट फिनिश के मैं शुरू तक जाऊं तो टोटल जो डिस्टेंस है वो नौ दिन का है, ये मेरा स्पैन है और दिस विल ओनली एग्जिस्ट इन दोज एक्टिविटीज विच आर नॉट क्रिटिकल, जो क्रिटिकल पाथ पे ए डी ई एफ ये सारी क्रिटिकल है, सिर्फ दो एक्टिविटीज क्रिटिकल नहीं है, बी और सी। सी का क्या हाल है, सी को लेटेस्ट में कर सकता हूं 10 से 12, आप जरा देखिएगा 10 से 12 कहां पड़ता है, ये तकरीबन यहां पड़ता है 10 से 12, इसका मतलब है इस 10 जीरो से 10 तक का फर्क फ्लोट है, या आप कह सकते हैं दो जहां पे सी खत्म हुआ था अर्लीस्ट उधर से 12 तक का डिस्टेंस जो इसका यहां फिनिश हो रहा है ये फ्लोट 10 दिन का है। और अगर मैं शुरू से आखिर तक सी को अर्लीस्ट स्टार्ट से लेटेस्ट फिनिश तक देखूं तो 12 दिन का स्पैन है। तो स्पैन और फ्लोट आपको सिर्फ मिलेगा नॉन क्रिटिकल एक्टिविटी में, बाकी क्रिटिकल पाथ वैसे ही रहेगा, ठीक है ना, ये बात समझ आ गई? यस सर। सर ये फ्लोट आपने लिखवाया था कि लेट फिनिश माइनस अर्ली स्टार्ट भी होता है, जी जी नहीं यार, फ्लोट लेट वो स्पैन होता है माइनस अर्ली फिनिश, लेट फिनिश माइनस अर्ली फिनिश और लेट लेट स्टार्ट माइनस अर्ली स्टार्ट, सर ये लेट फिनिश माइनस अर्ली स्टार्ट जो है सर ये स्पैन होता है सर, ये स्पैन होता है।
मेरा फलै यहाँ पे। हाँ जी, तो ऐसा करेंगे हम कि ये तो हमें एक बना बनाया भी देख लिया, एक खुद भी बना के देख लिया, लेकिन कल मैं आपको थोड़ा सा इसकी एक डिफिकल्ट एक्सरसाइज कराऊंगा जिसमें हम डिफरेंट रिलेशनशिप इस्तेमाल करेंगे, स्टार्ट टू स्टार्ट, फिनिश टू फिनिश, उस तरह करके, और थोड़ी एक्टिविटीज का नंबर भी बढ़ा दूंगा और उसको हम करने की कोशिश करेंगे कल। ओके यस, तो चलो टाइम को कल ही खत्म कर पाएंगे, आज तो नहीं हो सका। चले जी, आई थिंक इट्स टाइम, सो लेट्स से गुड बाय एंड मीट टुमारो सेम टाइम इंशाल्लाह सर। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, थैंक यू वेरी मच सर।